सब्सक्राइब कीजिए टू टेक्निकल हेल्प चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए और इमरजेंसी वीडियो। हेलो दोस्तों, वेलकम टू TTH टू टेक्निकल हेल्प। ऐसे तो फेस अनलॉक कुछ मोबाइल में होता है और मैं बताने जा रहा हूँ फेस अनलॉक आर एंड्रॉयड में ये वर्क काम करता है। सबसे पहले आप अपना सेटिंग खोल लें। मेरा ओप्पो A37 इसमें भी है, पर इसमें फेस अनलॉक नहीं है और सब बाकी एडिशनल सेटिंग ओप्पो 37 में सेफ्टी एंड प्राइवेसी स्मार्ट लॉक ये देखिए, आपको स्मार्ट लॉक मिल जाएगा। मैंने पैटर्न खोल लिया और ट्रस्टेड वॉइस है, ऑन बॉडी डिटेक्शन है, ट्रस्टेड प्लेस है, ट्रस्टेड डिवाइस। मैं ऑन बॉडी डिटेक्शन को ऑन कर दिया है मैंने। अब मेरी बॉडी को छू कर ये जान लेगा कि कौन। मैं ऑफ़ करता हूँ। टॉप हो गया था, रिकॉर्ड नहीं हो रहा था, मैंने ऑन करके ऑफ़ किया तो ऑफ़ हो गया। मुझे नहीं पता था ये ऑफ़ हो जाएगा। अब मैं आपको दूसरा भी मोबाइल में बताऊंगा कि कैसे करें। उसमें फेस अनलॉक भी है। एक हमारा सोनी Z1 है, सोनी एक्सपीरिया Z1, उसमें भी है। उसमें फेस अनलॉक है और उसमें बहुत इजी बताऊंगा मैं। सेफ्टी एंड प्राइवेसी स्मार्ट लॉक, ये देखिए इतनी चीज़ें। ट्रस्टेड वॉइस में अगर आप ओके गूगल बोलेंगे तो आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा आपकी वॉइस मैच करके। और ट्रस्टेड डिवाइस में ये है कि अगर आपका कोई भी गैजेट अगर आपके पास आएगा तो अनलॉक हो जाएगा, उससे कनेक्ट करना है तब ऑन हो जाएगा। और ट्रस्टेड प्लेस, अगर आप जैसे लखनऊ में हैं तो अगर आप इस पर ऐड ट्रस्टेड प्लेस लखनऊ कर देते हैं तो आप अगर आपका फ़ोन ऑफ हो गया है तो आप लखनऊ जाएंगे, आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा। अगर सेव कर देंगे लखनऊ, अगर आप पैटर्न भूल गए हैं और ऑफ हो गया है तो ये देखिए इसका हाउ इट वर्क्स। चलिए मैं सोनी मोबाइल में दिखा देता हूँ। चलिए मैं आ गया हूँ अपने के साथ। मैं अपना कैमरा ओपन कर लेता हूँ। मैं सेटिंग में जाता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद सिक्योरिटी, स्मार्ट लॉक, मैं पिन डाल लूँ वीडियो रोक के, कंटिन्यू। इसमें देखिए फेस अनलॉक का ऑप्शन है, ट्रस्टेड फेस, ये देखिए। और मैं फिर से फेस मैचिंग, नेक्स्ट। अब फेस बता रहा है तो मैं बाहर आ जाता हूँ। अभी यहाँ पर थोड़ा सा डार्क अंधेरा। या मोहम्मद अयान विशेष। चलिए मैंने इतना भी कर लिया, पूरा ग्रीन। अब पूरा जब वाइट आ जाएगा, पूरा वाइट ग्रीन से भर जाएगा तब होगा। कंप्लीट दिखा दिया है, कंप्लीट हो गया है। अब डन कर लेता हूँ मैं। बस अब मेरा फेस अनलॉक लग गया। और जैसे आईफोन X से आईफोन 10 की तरह खुलेगा मेरा पासवर्ड। मैं बैक अब बंद करता हूँ। अब ये जो फेस, अभी पिन मांगेगा, फिर पिन मांगेगा। बंद कर लिया। ये देखिए हमारा जैसे यहाँ पर लॉक ऑन हो जाएगा, खुल जाएगा तुरंत मोबाइल मेरा। जैसे ही ये लॉक ऑन होगा, अभी फेस बन के आ रहा है यहाँ पर। अभी पिन आएगा और मैं थोड़ा इसको ऊपर ले जाता हूँ, जैसे कि यहाँ यदि अब लॉक बनकर आ गया। और यहाँ अभी फेस बनकर आ रहा है। अब देखिए ओपन हो गया लॉक।
और जैसे मैं खोलूँगा खुल जाएगा। अभी फेस लॉक ऑन, फेस लॉक ऑन, फेस लॉक ऑन, ये देखिए लॉक ऑन। थैंक यू। प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को टू टेक्निकल हेल्प और घंटे के बटन को दबा दें जिससे हमारी अगली नोटिफिकेशन आपको मिलती रही। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको पता चलता रहा। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लोगों को भी पता चले मोबाइल चला रहे हैं क्या फालतू में। स्मार्ट लोग हैं, बहुत लोग परेशान रहते हैं। स्मार्ट लोग मेरे मोबाइल में नहीं, कुछ लोगों में नहीं रहता है। स्मार्ट लोग सब में है, सब में, सारे मोबाइल में मैं बात करता हूँ, ऑल एंड्रॉयड में है स्मार्ट लोग। कुछ जो है मैंने नहीं देखा है उसमें नहीं होंगे, लेकिन सब में है। मैं 99% कह सकता हूँ सब में है स्मार्ट लोग। मुझे नहीं लग रहा था कि ओप्पो में मेरे होगा, लेकिन ओप्पो में बहुत ही अंदर है मेरा, बहुत ही अंदर है मेरा ओप्पो में। जैसे मैं एडिशनल सेटिंग में गया, उसके बाद में मुझे सेफ्टी एंड प्राइवेसी में और स्मार्ट लॉक में तब मिला मुझे ये स्मार्ट लॉक। बहुत ही वो है। चलिए, थैंक यू, वंदे मातरम। अगली वीडियो में फिर से मिलूँगा। सब्सक्राइब।